प्रमोद यादव जी ने पिछली वीडियो में कमेंट किया था, किसी काम को स्टार्ट करने से पहले छींक आ जाती है। तो चलिए जानते हैं इसके पीछे का राज और क्या होता है और कैसे क्या करना चाहिए। हिंदू बिलीफ के अकॉर्डिंग छींक का कनेक्शन होता है प्राण और वायु के तत्व से। जब कोई काम शुरू करते हैं तब बॉडी और माइंड का गठबंधन होता है। छींक का मतलब एनर्जी में अचानक से डिस्टर्बेंस होना। इसीलिए बड़े बुजुर्ग लोग भी बोलते हैं थोड़ी देर रुक जाओ ताकि एनर्जी बैलेंस हो जाए। काम शुरू होने से पहले या काम शुरू होने के बाद छींक का आना बुरी बात नहीं है, इसे शुभ माना जाता है। इसका मतलब इतना ही है कि थोड़ी देर आप रुक जाओ। रुकना इसलिए है कि आपका वायु फिर से सेटल हो जाए और आपका ब्रेन शांति से काम ले। ऐसे में आप या पानी पी लो या भगवान का नाम ले लो या तो ओम बोल के बस काम में वापस लग जाओ। तो ये था सुपरस्टिशन का पार्ट 2। और आपके पास भी ऐसे अंधविश्वास कुछ है तो कमेंट करो, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा।